तो हेलो गाइस, सुबह से बहुत भयंकर वाली बारिश आ रही है और ये हमारे खेत पर मैं गाय भैंस लेने आया था। ये देखो गाइस, यहाँ पर कितना पानी भरा हुआ है। ये देखो, निकलना भी नहीं आ रहा है और अभी हमारी गाय भैंस निकला वो जा रही है और यहाँ से निकला भी नहीं जा रहा है। बड़ी मुश्किल से मैं निकला। ये देखो कितना गहरा पानी है, इतना गहरा पानी है, मेरा पैर भी जा रहा है। तो ये देखो इतना पानी, आज सुबह से भयंकर वाली बारिश आ रही है। ये देखो, तो भाई अब हम मिलते हैं अगले व्लॉग के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हो।